अस्सलाम भाई जान, क्या हाल है? तबीयत से ठीक है? व्यूअर्स, आज तो मैं एक मज़े की चीज़ दिखाने वाला ते वहदे पे शिकार दे उत्ते दरिया ते उंदे उत्ते तो मैं मुर्गाबियां दी शूटिंग दिखेसा, डिकैस दिखेसा ते आगा भाई दी शूटिंग जरा उनका निशाना है भी वो दिखेसा ते मज़र भाई का भी। मज़र भाई मेरे अच्छे दोस्त हैं और ये देता हूँ, ठीक है। तो उन्होंने वास्ते मैं वीडियो भी बनाता पियाँ तो मैं ख़ास कर अपने सब्सक्राइबरों वास्ते बनाता पियाँ ताकि मैं इतनी मेहनत जो करा ना वो देखें, इंजॉय करें। तो तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना है तो लाइक भी करना है, कमेंट्स भी देने तो एक मैं विच चीज़ दिखानी तो वो चीज़ का मेरे को नाम दसने मच्छी का कि केड़े नाम की मच्छी मैं कमेंट्स दसे सो। तो भाई जान मैं तो को आगा भाई दी मैं तो ना वो जीप ड्राइविंग भी दिखानी है, तो सो ही गौर नाल लिखा है। आगा साहब की खा रहे हो सरदार जी? सेब खाने के सेब। अच्छा अच्छा। और कहाँ पे हैं? दोबारा ये एक्शन करें गले मेरे को सॉन्ग ले सो बाद ना ओ मुझे अभी भुट्टा होना मैं ऊपर दे रखी आप बूटा गन्ना होते ये स्टूल इधर रखने हैं नहीं यार। ये टिकटॉक जी उस्ताद जी। हाँ जी बड़ी नाइस ड्राइविंग। ये मैडम तो नहीं ठीक जी जी दरियाज कितनी न पा दे में पहले पाए पता लगे ये बा यूट्यूब तक ही चढ़े सा यूट्यूब पे नहीं मैं चढ़े सा। हमारे प्यारे दोस्त आगा भाई डेजर्ट में गाड़ी को भगाते हुए तेरे को सामने ली यार जो तो चले गए लिए आगा भाई दी भाई क्या नाइस ड्राइविंग है भाई। वो तो डकाए भी चामना जरा रखा है। ये टिकटॉक जी उस्ताद जी। हाँ जी बड़ी नाइस ड्राइविंग। ये मैडम तो नहीं ठीक जी जी दरियाज कितनी न पा दे में पहले पाए पता लगे ये बा यूट्यूब तक ही चढ़े सा यूट्यूब पे नहीं मैं चढ़े सा। हमारे प्यारे दोस्त आगा भाई डेजर्ट में गाड़ी को भगाते हुए तेरे को सामने ली यार जो तो चले गए लिए आगा भाई दी भाई क्या नाइस ड्राइविंग है भाई। वो तो डकाए भी चामना जरा रखा है।
बंदूक हूँ तू पकड़ खबर ये मूवी बनाई थी जो मूवी बनाई थी तू बंदूक पकड़ मूवी यार बड़ी मजे की बनी है फुटबॉल गाना ही छट गया खबर चल